अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका। कल के व्लॉग में आवाज़ ठीक नहीं थी वेदर की वजह से, हवा बहुत तेज़ थी। लाइट लाइट सी स्नो फॉलिंग हो रही है। सर्दी -1 -3। आज छोटी सिस्टर का एग्ज़ाम है, उसको बस स्टॉप तक छोड़ने आई हूँ। उनका साथ में व्लॉग भी बना लूँ। कल हवा की वजह से आवाज़ ठीक नहीं थी। बिल्कुल लाइट लाइट सी स्नो फॉलिंग हो रही है, शायद आपको कैमरे में नज़र नहीं आ रही हो। ये देखो, यूनिवर्सिटी वालों की तरफ से मैसेज भी आया था वेदर कंडीशन का। अम्ब्रेलाज अपने पास रखें, टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ। लास्ट वीक यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग विंड थी लास्ट मंथ में, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। सुबह के टाइम में बहुत तेज़ थी हवा, इस वक्त वैसे कम हो गई है, लेकिन सर्दी बहुत ज़्यादा है। माइनस में एंड लाइट स्नो फॉलिंग। मेरे अपने हाथ भी बर्फ़ हो गए। आई एम नॉट वेयरिंग द ग्लव्स, आई एम नॉट फीलिंग कंफर्टेबल दैट। आदत नहीं है। कुछ सामान भी लेना है दिन से, सुपरमार्केट से। कुछ चीज़ें लेनी हैं, वो रही बिम सुपरमार्केट। यहाँ से रोड क्रॉस करके उधर जाते हैं बिम पर। एक हमारे घर के इस तरफ है और एक दूसरी साइड पर भी है। जो दूसरी साइड पर है उसके लिए नीचे जाना पड़ता है, ढलाई बहुत है। यहाँ पे अप्स एंड डाउन बहुत ज़्यादा है। ये जो उनसी है स्ट्रेट ही आ जाती रोड क्रॉस करके सामने। ये सामने आपको स्टॉल नज़र आ रहा है, बहुत अच्छा स्टॉल है यहाँ। मोबाइल के कवर्स, मोबाइल की स्क्रीन चेंज करवाएं। यहाँ ये मशीन लगी है सब। सो हियर इज ग्रीन लाइट फॉर अस। दिस स्टॉल। ये रही बिम सुपर मार्केट। शाम के टाइम में यहाँ पे बहुत रश होगा, इस वक्त सब काम पर गए। यहाँ पे फ्रेश बेकरी का सामान लगा हुआ है। ये पोटैटोज़ है, ये स्पेनिश का है, ये पनीर का है, चीज़
एंड ये यहाँ का फेमस, ये 3 लेयर का. सो आई एम गोइंग टू टेक दिस वन एंड दिस फोरक. ये अब 3 लीरा का है यहाँ पर, बट इट्स टू गुड. कॉफ़ी मुझे चाहिए, वो बीम में नहीं है, वो शौक से मिलेगी. यहाँ पर जो है वो फ्लेवर मेरे को मुझे पसंद नहीं है. ग्रीन चिलीज यहाँ से नहीं मिलती, ये वाली है बड़ी वाली. प्राइस देखो इनकी. ये टमाटो, बनाना यहाँ पर बहुत महंगा होता है. ये रहा 23 का. Here is the new price. ये रही दूध की प्राइस न्यू. पहले से हर चीज़ यहाँ महंगी हो गई है. ये वाला बिस्किट लेना सिस्टर के लिए, एंड दिस इज 2.25. शी लाइक्स दैट वन. यहाँ पे आपको इस तरह से पैक मिल जाते हैं बिस्किट्स. रस है ये, एंड ये 10.90. ये योगर्ट की बकेट्स हैं, एंड इस 29 3 kg है. उससे छोटा ये, और ये वाला है 500 ग्राम. सबसे छोटा बॉक्स ये वाला. जद्दा में इससे छोटा भी होता है, बट यहाँ पर छोटा ये वाला साइज़. ये लस्सी, एंड इट्स 145. इस साइड पे सारी चीज़ है, हॉट डॉग्स हैं, जूसेस हैं. जूसेस की ज़्यादा वैरायटी नहीं. ये वाला मैं लेकर गई थी मिल्क शेक, दिस वन 890. दिस वन विद कुकीज़ एंड बनाना, बट आई डोंट लाइक. सो हियर वी आर गोइंग बैक. थोड़ी सी रोशनी हो गई है. स्नो फॉलिंग की जितनी उम्मीद थी उतनी हुई नहीं है, थोड़ी हुई है. वैसे नेक्स्ट मंथ में कहते हैं अच्छी खासी होनी है. हाँ, ये जाते भी खड़ा था, गाड़ी को कुछ मसला. ये पर्दे की शॉप है. इस उर्दू में पर्दे बोलते हैं ये लोग, अपनी टर्किश लैंग्वेज में पर्दे बोलते हैं. कर्टन्स को पर्दे ही कहते हैं. देयर आर लॉट ऑफ वर्ड्स जो कि सेम है. आई एम ट्राइंग टुडे कि आज आवाज़ ख़राब ना हो. अभी इस वक्त वैसे हवा भी थोड़ी कम हो गई है. आज मॉम ने मुझे स्कूल नहीं जाने दिया. सुबह सुबह बहुत ज़्यादा हवा थी और स्नो भी थी थोड़ी, बट हवा और बारिश बहुत थी. शी सेड कि नहीं, मौसम अच्छा नहीं है.
ये वाला फार्मेसी गवर्नमेंट का बोलते हैं, बट आई डोंट नो व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन द अदर वन एंड इसमें। तो ये वाला गवर्नमेंट हॉस्पिटल है जो कि हर वक्त ऐसे ही होता है, कोई नज़र नहीं आता यहाँ पर। इट्स एम्प्टी ऑल द टाइम। यहाँ पे एम्बुलेंसेस होती हैं, बस कुछ उनकी आवाज़ें आती रहेंगी, बट आई डिडंट सी एनीवन हियर। There is a bridge for crossing the road which I am not using. कुछ सामान लेना था, छोटी सिस्टर को यूनिवर्सिटी के लिए भी ड्रॉप किया बस स्टॉप पर, और सोचा थोड़ी वॉक कर लें। सर्दी काफ़ी है, अच्छा मौसम है। सामान अंदर शिफ्ट कर लिया इन्होंने सारा, बारिश की वजह से। मेरे घर की तरफ जो रास्ता जाता है सेंटर में, यहाँ पर अच्छी खासी हवा बहुत ही ज़्यादा तेज़ होती है। होप यू enjoy the vlog. Take care. Allah Hafiz.